Oh, you have completed the unit of laser. So optics is completed now. So optics has interference, diffraction, polarization, and we have laser as well. Then next unit is quantum mechanics. So any idea about what is quantum mechanics? There are few sayings about quantum mechanics, perceptions of different physicists regarding quantum mechanics. So first one is the famous one, Einstein. So Einstein do not believe in quantum mechanics. So he says that God does not play dice with the universe. So he does not believe in quantum mechanics. Then the latest one, Stephen Hawking. So not only God does play dice, but sometimes throw them where they cannot be seen. So Stephen Hawking was in favor of quantum mechanics, and he has this saying regarding the quantum mechanics. And finally, another one is Richard P. Feynman, whose Feynman diagrams are very famous, and physics book by Feynman lecture series, they are very famous. So he says that, I think I can safely say that nobody understands quantum mechanics. So these are few thoughts of physicists regarding quantum mechanics. So in actual, what is quantum mechanics? Any idea? So far, what we have studied is classical mechanics, which we also call it as Newtonian mechanics. So if one kind of mechanics is available, then so why we need... So study of motion of atomic and subatomic particles. Yes. So, for example, if we have a particular theory of a certain thing, then why we need another theory? Because sir, some experiments cannot be explained by that theory. Yes. So because there was experimentally also proved that the mechanics which was applicable for macroscopic objects, it was not applicable to microscopic objects. Yes. So firstly, let us discuss that classical mechanics or Newtonian mechanics. What are the plus points of or merits of this kind of mechanics? So it explains most of the motion of mechanical objects like celestial body or terrestrial scale. So also it explains the electron discovery of electron by J.J. Thomson, assuming to behave that electron behave as a Newtonian particle. So and motion of molecule in a gases. Further, with the invention or discovery of electromagnetic theory, it further add on to Newtonian mechanics. So it means Newtonian mechanics is related to the gravitational force. Okay. So what electromagnetic adds is another kind of force. Okay, electric field and magnetic field. So electromagnetic force. So it does not change Newtonian mechanics. So far, so good. Newtonian mechanics or classical mechanics is very good. But and at the end of 19th century, so there are certain experiments or concepts which were not explained by classical mechanics. So few of you already said that atomic scale pe ya micro scale pe classical mechanics fails. So development of a suitable atomic model, classical mechanics do not give any atomic model. So discovery of X-ray and radioactivity, classical mechanics fails to explain how an alpha particle can come out of the nucleus. Okay. So concept of tunneling is not feasible in classical mechanics. Then black body radiations, Stefan's law, black body radiation was not explained by classical mechanics. So low temperature, specific heat of solids, again, classical mechanics fail. And there are other concepts which were not explained by classical mechanics. So classical mechanics fails in these topics. So that is why we need another mechanics, that is quantum mechanics. So this picture clearly explains the field of quantum mechanics. So on the x-axis above, we have speed, and on y-axis, we have distance. Okay. So let us see the range of classical mechanics. Classical mechanics, when speed is less than speed of light, okay, and distance is large of orbital or celestial body. So then you can easily apply classical mechanics to solve the problem. But as
the distance decreases. So you goes to atomic level or nuclear level. Classical mechanics fail at lower velocities. Then you can apply quantum mechanics. However, if for larger distances, you have to deal with the speed of light comparable to 3 × 10⁸, then you need relativistic mechanics. Okay? So speed of light ki correction usme aayegi. And if you are dealing with atomic scale as well as speed of light, then you have quantum field theory. Clear hai bache? Range iski in terms of speed of light and distance. So quantum mechanics is applicable for atomic scale as well. Okay, where classical mechanics fail. Okay. Acha, who has given the concept? Who has given the concept of quantum mechanics? Sir, I guess Schrodinger. Schrodinger was the one who gave the differential equation for this atomic scale. Okay. Sir, de Broglie. De Broglie gave the concept of dual nature. Next, sir, Heisenberg. Heisenberg gave the principle of uncertainty, that position and momentum cannot be measured simultaneously. Maxwell. Yes. But many scientists. Not many scientists. It is begin by Planck's. Then Einstein used the concept of Planck's and he got Nobel Prize for photoelectric effect. So what was the idea of Planck? So aap Planck's constant har bar padhte ho, h ki value 6.634 × 10⁻³⁴ joule second. So what was the concept of Planck? Kya idea tha bhai uska? Any guess what is the contribution of Planck's? According to Planck's, the radiation energy was considered to be discrete or quantized. So agar aapke paas koi radiation hai, so he said that this radiation consists of packet of energy, that is called ye quanta wala na ki quanta of energy, that is called photon. Theek hai, so he discretized the radiation energy. So that is the first step of quantum mechanics, discrete energy. Okay. Whereas in classical mechanics you have continuous spectra of energy. Okay, abhi humne absorption spectra ya emission spectra padha na, so continuous spectra. Whereas in quantum mechanics, Planck's gives the idea, first idea, that radiation has energy in the form of packets of energy. Okay. So, अब इसके बाद बचे कॉन्सेप्ट था आइंस्टाइन का. आइंस्टाइन यूज दिस कॉन्सेप्ट इन एक्सप्लेनिंग द फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट. सो क्या डिफरेंट था प्लैंक्स के आइडिया में और आइंस्टाइन के आइडिया में? नोबेल प्राइज आइंस्टाइन को मिला, नॉट द मैक्स प्लैंक फॉर फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट. सो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन दीज टू आइडियाज? सो प्लैंक सेज दैट रेडिएशन हैज डिस्क्रीट energy, bundle of energy, and Einstein says that even after the emission of radiation from the body, they retain their identity. कि photon की form में ही travel कर रहे हैं, ठीक है? So that is the basic difference. कि even after the emission of energy, radiation, the energy retain the discrete behavior. So Einstein assumes that energy is given by E is equal to h nu. This is the famous formula for explaining photoelectric effect. Clear hua abhi? Yes sir. So radiation has dual nature. Radiation is itself a radiation and it has a particle nature as well. Okay, so this is called old quantum mechanics. Okay, iske baad any idea? Abhi aap logon ne bache bataya bhi tha ki kya hua iske baad. सर ये वाला है क्या कि सर इलेक्ट्रॉन मूवमेंट एंड ऑर्बिट्स? तो मे बी नो, अभी मैंने एक स्टेटमेंट बोली कि रेडिएशन हैज पार्टिकल नेचर. देन केम इनटू द पिक्चर डी ब्रोगली. ही सेज दैट मैटर हैज एज वेल एसोसिएटेड विद द वेव नेचर. सो अभी प्लैंक्स ने बोला रेडिएशन हैज पार्टिकल नेचर, देन डी ब्रोगली सेड दैट पार्टिकल हैज वेव नेचर एज वेल अंडर सर्टेन सर्कमस्टेंसेस. ठीक है, सो दैट इज कॉल्ड new quantum mechanics or simply the quantum mechanics. Lambda is equal to h by mv. Lambda is equal to h by mv. Okay.
So this is the dual nature of particle. So इसकी wavelength आप निकाल सकते हो मुझे de Broglie wavelength? Yes, sir. So let me derive de Broglie wavelength for you. So E is equal to h nu. This is known. Equal to mc square. This is the energy of photon with frequency nu. Also, we know that if m is the mass of photon, then we have energy mc square. What is the mass of photon? Or I can repeat, what is the rest mass? Zero. Rest mass of photon is zero. It has own mass only when it is moving. ठीक है? So हमारे पास दो एनर्जी की equations हैं. So on comparing, we get m की value आ गई हमारे पास h nu by c square. So this is the mass of photon. ठीक है? Now speed of photon is c. It moves with the speed of light. Therefore momentum कितना होगा इसका? P is equal to mass into velocity. Velocity is c. ठीक है जी. सो इफ आई सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ m तो मोमेंटम कितना हो जाएगा? h nu by c सिंपली. ठीक है, एक c से c कैंसिल हो जाएगा, h nu by c. व्हाट इज nu by c? क्या वैल्यू है मुझे इसकी? इट्स सिंपली h by lambda. Lambda. ठीक है, सो यहां से आपके पास आ रहा है lambda is equal to h by p. ठीक है जी. So lambda is the wavelength of light associated with photon, जिसका मास m है. ठीक है, momentum p है. On similar grounds, अगर आपने matter wave के साथ इसको relate करना हो, so we have lambda is equal to, यहाँ है lambda is equal to h by momentum is m into c. So lambda is this one. On similar basis, if particle moving with different velocity, we have lambda is equal to h by m into v. ठीक है? So this is called de Broglie wavelength of matter wave. Lambda is equal to h by mv. It is to be noted here that this wavelength does not depend upon charge, independent of charge. So charge particle, किसी भी charge का हो, wavelength उसकी वही रहेगी. So if the particle is moving at a faster speed, so अगर velocity ज़्यादा होगी मुझे, तो wavelength क्या होगी? कम होगी sir. So wavelength will be less when particle is moving at a faster speed. ठीक है? अच्छा, when v becomes infinity, v becomes zero, तब क्या होगा? Lambda this implies what does this signify? So velocity zero होती है, lambda infinity का क्या मतलब है? What is infinite wavelength? So if a particle is at rest, you can say that it has a wave associated with it which has infinite wavelength. It means it never complete a cycle. ठीक है जी? And if v becomes frequency है वो tends to zero हो जाएगी ना sir. हाँ, obviously. So stationary मैंने इसीलिए बोला. If v becomes infinity, lambda becomes zero. So ये hypothetical है. V infinity होता नहीं है. ठीक है? So based on the condition of this velocity, we can say that matter waves are produced by the motion of particle. So jitni kam ya zyada speed se move kar raha hai, uske hisab se uski wavelength change hoti hai. Theek hai ji. Can you find the de Broglie wavelength associated with an electron? Bache, electron ke case mein kya hoga? सर इलेक्ट्रॉन का मास और वेलोसिटी, ये वेलोसिटी सर वो होता है ना, क्या कहते हैं, श्योर नहीं होते हम एग्जैक्टली. फॉर इलेक्ट्रॉन वी हैव लैम्डा. अच्छा, डी ब्रोगली वेवलेंथ है h बाय p सिंपली. सो आई नो दैट काइनेटिक एनर्जी इज हाफ mv स्क्वायर फॉर इलेक्ट्रॉन. इफ आई नीड टू राइट दिस काइनेटिक एनर्जी इन टर्म्स ऑफ मोमेंटम, सो क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं p स्क्वायर बाय 2m वेयर p इज इक्वल टू mv. ठीक है, सो p स्क्वायर बाय 2m. सो p की वैल्यू क्या हो जाएगी यहां से? 2m अंडर 2m e स्क्वायर. ठीक है जी.
सो यहाँ पे मेरा डी ब्रोगली वेवलेंथ हो गया एच बाय टू एम ई स्क्वायर रूट. इफ इट इज एन इलेक्ट्रॉन एनर्जी इज इन द फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रॉन वोल्ट. सो फॉर इलेक्ट्रॉन ई इज इक्वल टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट. ठीक है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आप एनर्जी लिखते हो. सो ये हो गया. इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी एग्जैक्ट पता कैसे चलेगी बच्चा? इसीलिए तो उसको मोमेंटम की टर्म में लिखा हमने. ठीक है, सो आपके पास दो ऑब्जर्वेबल है एक्सपेरिमेंटली, पोजीशन एंड मोमेंटम. इसीलिए हम पोजीशन, हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल इसीलिए पोजीशन एंड मोमेंटम का है, वेलोसिटी का नहीं है. ठीक है, सो ये अभी हम आगे जो आर्टिकल करेंगे आपको उसमें क्लियर हो जाएगा. अच्छा, नाउ हमने ऊपर एनर्जी E is equals to h mu और E is equals to mc square को ही इक्वेट कर दिया. स्टॉपिंग पोटेंशियल के लिए हां, D को स्टॉपिंग पोटेंशियल. ओके सर, सो यहां से बचे मैंने सिंपली वैल्यू पुट की है E की इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट फॉर एग्जांपल. ठीक है, सो मिनिमम एनर्जी 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट लिख दी मैंने. सो h की वैल्यू 6.634 × 10⁻³⁴, 2 कांस्टेंट है, m इज मास ऑफ इलेक्ट्रॉन 9.1 × 10⁻³⁹ kg -31. है ना, E की वैल्यू है 1.6 × 10⁻¹⁹, है ना. और सो ये आप जब सॉल्व करोगे तो आपके पास सिंपली लैम्डा की वैल्यू आ जाएगी 12.27. सर m की क्या बोली थी सर आपने? किसकी वैल्यू? mm मतलब मास ऑफ इलेक्ट्रॉन. सर फर्स्ट वाली लाइन में हमने E is equals to mc square लिखा है, लेकिन हम हाफ mv square भी तो लिख सकते थे ना. मतलब इफ वी आर डीलिंग विद फोटोन देन. तो मैंने आपको एनालॉजी बताई है कि अगर आप फोटोन के लिए वेवलेंथ निकालोगे तो इस तरह से आएगी. ऑन सिमिलर बेसिस यहां से मैटर की वेवलेंथ भी लिख सकते हो. ठीक है, बाय चेंजिंग स्पीड ऑफ लाइट विद वेलोसिटी. सो लैम्डा आपके पास आ जाएगा सिंपली 12.3 अप्रोक्सीमेटली स्क्वायर रूट ऑफ वी आर्मस्ट्रॉन्ग. ठीक है, सो ये आप यहां से वेवलेंथ निकाल सकते हो. बट इलेक्ट्रॉन में भी तो हम जरूरी नहीं है फिर इलेक्ट्रॉन के लिए भी मोमेंटम वाला यूज करना, वेलोसिटी से भी डायरेक्ट निकाल ही सकते हैं. हां, देयर आर डिफरेंट वेज. बजे मैंने सिंपली आपको ये जो डी ब्रोगली वेवलेंथ है इसको यूज करके आपका लैम्डा निकाला. वाइट हो गया तो मतलब ठीक है, देयर आर डिफरेंट वेज. बजे प्लीज म्यूट. हां सॉरी, दो हो जाती है तो वो डिलीवर्ड और इसमें भी आता है एसिड डॉट डॉट जब ये चेंज हो गया तो मतलब. ठीक है जी, ये कॉन्सेप्ट क्लियर है जी? हाँ जी सर, कैपिटल वी की वैल्यू क्या डालेंगे? वोल्टेज अब जितनी वोल्टेज अप्लाई करोगे तो इसीलिए मैंने उसको वेरिएबल रखा है ना. आप जितनी वोल्टेज अप्लाई करोगे इलेक्ट्रॉन के ऊपर. ओके सर. सिर्फ इनकी लेफ्ट हैंड साइड सेम है इसलिए उनको इक्वेट किया गया. एक तो है, एक कॉन्सेप्ट है कि वो फोटोन की फॉर्म है, रेडिएशन वही है, आप सेम रेडिएशन की बात कर रहे हो, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन. एक कॉन्सेप्ट है कि वो फोटोन की फॉर्म में ट्रेवल कर रहा है तो उसकी एनर्जी क्या होगी? E इज इक्वल टू एच न्यू. आप यहाँ पे एन एच न्यू भी लिख सकते हो अगर एक से ज्यादा फोटोन है. ठीक है, इफ एक फोटोन की आप बात कर रहे हो तो इट इज इक्वल टू एच न्यू. सो ये है कॉन्सेप्ट ऑफ क्वांटा ऑफ एनर्जी. और ये आपका सिंपली क्लासिकल से आ रहा है, E is equal to mc square. ये भी उसी रेडिएशन की एनर्जी को रिप्रेजेंट कर रहा है इन टर्म्स ऑफ वेलोसिटी. ठीक है, सो वी आर इक्वेटिंग बोथ द एनर्जीज. दोनों के पोस्टुलेट डिफरेंट है, कॉन्सेप्ट डिफरेंट है, बट दे आर रिप्रेजेंटिंग द सेम एनर्जी ऑफ सेम रेडिएशन. ठीक है, दैट इज व्हाई वी आर कंपेयरिंग. सर नेचर तो अलग होगा ना? बच्चे नेचर तो अलग हो. फॉर एग्जाम्पल एक्सपेरिमेंटली आप ऑब्जर्व करते हो कि रेडिएशन की एनर्जी 1 यूनिट है या 10 यूनिट है. ठीक है, सो आप उसको चाहे क्वांटम मैकेनिक्स से निकालो चाहे क्लासिकल मैकेनिक्स से निकालो, इट शुड कम आउट टू बी 10. ठीक है, तो वो कॉन्सेप्ट है. तो एक्सपेरिमेंटली जो चीज ऑब्जर्व हो रही है क्यों आएगी? ठीक है, सो नाउ नेक्स्ट इज कॉन्सेप्ट ऑफ वेव फंक्शन. अच्छा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव if it has to travel in forward direction, what are the things which are changing in electromagnetic wave? Electric field and magnetic field. Electric field and magnetic field, their amplitude is varying in forward direction so that wave can travel. Theek hai? Similarly, if we are dealing with sound wave, what is the thing which is changing? So pressure longitudinal wave hai, so compression and rarefaction. So in sound wave we have
a component which is pressure, which is changing, and which creates compression and rarefaction. Similarly, in case of matter wave, there is a quantity which has to change in order to so that matter wave moves in forward direction. That is called wave function. Analogy clear? So जो काम E vector या B vector electromagnetic wave में कर रहे हैं, वही same काम आपका wave function matter wave में कर रहा है, quantum mechanics में. ठीक है जी? Clear अब जी? सर आप एक बार last line repeat करोगे सर जो आपने बोली? कौन सी slide पे? ये वाली? नहीं सर, अभी आपने एक लाइन बोली सर, वो मेरी स्किप हो गई. वेव फंक्शन के रिगार्डिंग? हाँ जी सर. लेट मी शेयर अनदर स्क्रीन. सो बिफोर मूविंग ऑन टू वेव फंक्शन, देयर इज अनदर स्लाइड. वी हैव प्रूफ ऑफ डी ब्रोगली हाइपोथेसिस. So we have a wave source which is replaced. This is wave source, simply two slit experiment. So this is wave, and we have a pattern, diffraction pattern like this. So if this wave source is replaced by electron gun, so yahan pe aap ek gun place kar rahe ho jisse electron nikal rahe hain, and bullet gun ya bullet gun, dono mein se koi bhi. So aapke paas yahan pe pattern ab kya hoga? And if electron is a particle and a wave is associated with it, so de Broglie hypothesis hai, iski confirmation ka experiment hai. Agar aap iska pattern dekhte ho screen pe, so first one is diffraction pattern of aluminium foil produced by X-rays, and this is diffraction pattern of electron. Agar ye single particle, sirf particle ki tarah behave karta, so you will get a single spot only. Theek hai? Aapke paas yahan pe ye jo lines aa rahi hai na, ये सर्कल्स आ रहे हैं, ये नहीं ऑब्जर्व होते इफ इलेक्ट्रॉन हैज ए पार्टिकल नेचर ओनली. ठीक है जी? सो दिस एक्सपेरिमेंट कंफर्म्स द वेव नेचर ऑफ इलेक्ट्रॉन एज वेल. सर एक बार फिर बताना सर. बच्चे अगर आपके पास कोई पार्टिकल किसी स्लिट में से थ्रो किया आपने, सो स्क्रीन पे उसको कहां कितनी लोकेशन पे होना चाहिए? किसी एक पर्टिकुलर लोकेशन पे. ठीक है? फॉर एग्जाम्पल, या मैं यही बताता हूँ. For example, if this is a double slit experiment, and if you are throwing single particle from this side, and this is screen, so screen पे उसको कहाँ पे जाना चाहिए? अगर इसमें से पास कर गया वो, so एक particular point यहाँ पे उसको मिल जाना चाहिए. So आपके पास एक dot होना चाहिए pattern में screen पे. ठीक है जी? But if it is having a wave nature, तो ये क्या होगा? इस तरह से, जैसे आपकी wave travel करती है. ठीक है? तो तब आपके पास यहाँ पे इस पैटर्न में इस तरह से पैटर्न दिखेगा. इफ इट हैज वेव नेचर, तो वेव नेचर है तभी आपको ये जो एक्सपेरिमेंटली आपने इलेक्ट्रॉन का डिफ्रेक्शन पैटर्न ऑब्जर्व किया स्क्रीन पे, सो इट कंसिस्ट ऑफ सॉलिड सर्कल देन सराउंडेड बाय डार्क एंड ब्राइट फ्रिंजेस. ठीक है जी? सो थॉम्सन, जे जे थॉम्सन द फादर वॉज अवार्डेड नोबल प्राइज फॉर शोइंग electron is a particle. So father and son both get Nobel Prize. Father says discovered that electron is a particle, whereas his son, another Thomson, he shows that electron has a wave nature. So both of these, they got the Nobel Prize in physics. Okay? Then we have already discussed about the uncertainty principle. According to this, it is impossible to know the exact position and exact momentum of an object at same time. ऐसा क्यों होता है? Why sir? हाँ जी. So why is it impossible? That is what. सर अगर हम एक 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 को accurate करते हैं तो सर दूसरा inaccuracy में चले जाता. But classical, according to classical mechanics, it is quite obvious that you can measure both of them simultaneously and accurately. So why sir, it is why, not possible? Sir, why? Why we are able to measure one thing but not the other one accurately? Data x को calculate करेंगे तो I can answer this question, but if any one of you has any guess, what is the possible reason for this thing? Sir, I know sir, but I just asked. Sir, क्योंकि देखने के लिए मैं light supply करने उससे फिर electron energy आ जाएगी. So suppose
आपके पास ये इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है, ठीक है, इट हैज सर्टेन मोमेंटम, आप यहां से इसको माइक्रोस्कोप से देख रहे हो. सो किसी चीज को आप देखते कैसे हो, या किसी चीज के बारे में अगर आपने पता लगाना है तो कैसे करते हो? सो फोटॉन्स हिट दैट ऑब्जेक्ट एंड देन एंटर आवर आई. सो आप इस जो इलेक्ट्रॉन है ये मूव कर रहा है, इसको पिंग करोगे, है ना, किसी तरीके से, बाय टचिंग इट और बाय पोकिंग इट विद द स्टिक और शाइन इट विद द लाइट, ठीक है. तो लाइट, अच्छा अब लाइट इंसिडेंट आपको दिखेगा कैसे, यहां से कोई फोटोन आ रहा है, ठीक है, ऑफ मोमेंटम p इज इक्वल टू जो हमने लिखा है अभी h बाय लैम्डा. सो ये है फोटोन, फोटोन, ठीक है, ये इसके ऊपर हिट करेगा और रिफ्लेक्ट होके वापस माइक्रोस्कोप में जाएगा, तभी आपको इलेक्ट्रॉन दिखेगा, ठीक है, किसी चीज को देखते कैसे. सो यहाँ पे मैं एक और पिक्चर बना देता हूँ कि ये फोटोन ने हिट कर दिया यहाँ पे, ठीक है, ये माइक्रोस्कोप अभी भी यहाँ पे, और तीसरी पोजीशन में क्या होगा, ये स्ट्रेट जा रहा था इलेक्ट्रॉन, अब ये जो है इस डायरेक्शन में चला गया और जो आपका फोटोन है ये माइक्रोस्कोप में चला गया. तो हुआ क्या, यहां इसका मोमेंटम p प्राइम हो गया, यहां p था. सो अब सिचुएशन क्या हुई, कि इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा था किसी पर्टिकुलर मोमेंटम के साथ, ठीक है, अब अगर आप उसको नहीं देख रहे हो तो आप उसका मोमेंटम भी, उसके पास फाइनाइट मोमेंटम है, पर जैसे ही आपने उसको देखा, सो देखोगे कैसे, बाय इमिटिंग ए फोटोन, ठीक है, लाइट, लाइट उसके ऊपर शाइन करोगे. सो लाइट क्या, फोटोन की फॉर्म में, एक फोटोन अगर उस पर हिट कर गया, जैसे ये सेकंड सिचुएशन है, ये फर्स्ट सिचुएशन है, ये सेकंड है, ये थर्ड है. सो फर्स्ट सेकंड सिचुएशन में जब फोटोन हिट कर गया, सो जैसे ही वो हिट करेगा, इट विल डिस्प्लेस द ट्रेजेक्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉन. सो जैसे ही डिस्प्लेस हुआ, उसका मोमेंटम भी चेंज हो जाएगा, इधर वो कुछ गेन कर लेगा फोटोन से या उसको वापस कुछ दे देगा, ठीक है. सो इसलिए मैंने यहां पर लिख दिया मोमेंटम पी प्राइम, और ये जैसे ही कोलाइड किया वापिस ये थर्ड सिचुएशन में माइक्रोस्कोप पे चला गया. सो आपने जो ऑब्जर्व किया दैट इज पी प्राइम, बट जो आपको ऑब्जर्व करना चाहिए था वो पी होना चाहिए था. सो दिस इज बिकॉज ऑफ दिस, पी होना चाहिए था, आप मेजर कर रहे हो पी प्राइम, ठीक है. सो दिस इज द प्रॉब्लम विद मेजरमेंट ऑफ मोमेंटम. सर क्लियर अब जी? हाँ जी सर, आप कह रहे थे ना पहले वो फोटोन को नहीं देखेंगे, वो क्यों नहीं देखेंगे? बजे अगर आप इलेक्ट्रॉन को उसके उसको उसके हाल पे छोड़ दोगे ना, उसको छेड़ोगे नहीं बिना उसको देखे, तो इट हैज फाइनाइट मोमेंटम पी, ठीक है. पर जैसे ही आपने उसको देखने की कोशिश की, सो आपके देखने के चक्कर में क्या हुआ, एक फोटोन जो है, आप देखोगे कैसे किसी चीज को, किसी चीज से लाइट रिफ्लेक्ट होके वापस आपकी आई पीस पे आती है, आंख पे आती है, तब आप किसी चीज को देखते हो. सो यहाँ पे भी वही सेम सिचुएशन है. सो लाइट कंसिस्ट ऑफ फोटोन, जैसे ही कोई फोटोन इसके ऊपर हिट कर देगा, वो उसका मोमेंटम चेंज कर देगा, उसकी ट्रेजेक्टरी चेंज कर देगा. मतलब जब तक हम उसको नहीं देख रहे तब तक वो सर्टेनिटी से चल रहा है, जैसे हम उसको देख रहे हैं वैसे ही वो इट हैज फाइनाइट मोमेंटम, है ना, उसके पास मोमेंटम है, वो जब मूव कर रहा है तब नहीं है उसके पास डेल्टा पी, इट हैज फाइनाइट मोमेंटम. बट जैसे ही आपने उसको पोक किया बाय सर्टेन मेथड, चाहे वेवलेंथ फोटोन इमिट किया उसके ऊपर, क्योंकि देखोगे आप किसी चीज को माइक्रोस्कोप से, so certain light has to reflect back from that body, so electron से reflect होके कुछ चीज जाएगी तभी होगा, ठीक है. so ये जैसे ही इसके ऊपर collide किया, so इसका momentum ये था h by lambda, electron का था p, so जैसे ही इस पे collide किया, ठीक है, collision हुआ, so इसका momentum change हो गया. अब अगर यही electron atomic scale का ना होके कोई heavy mass होता तब क्या होता? और जब तो कर सकते हैं. Then you can measure position as well as momentum simultaneously. So it means Heisenberg uncertainty principle is applicable to atomic scale. ठीक है? सर इसकी एक और reason हो सकती है. हाँ बोलो. सर कि मतलब जो सब atomic particles होते हैं उनका wave nature और particle nature दोनों एक तरह से मतलब crucial होते हैं, मतलब हम दोनों. हाँ ये depend करता है, जैसे electron का है. किसी पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंट में, डेविसन एंड जर्मर एक्सपेरिमेंट में वो कुछ और बिहेव करेगा, या किसी और एक्सपेरिमेंट, इट डिपेंड्स ऑन द सिचुएशन, दैट इज व्हाट आई हैव सेड, कि सर्कमस्टेंसेस पे डिपेंड करेगा आपको उसको किस एक्सपेरिमेंट में यूज कर रहे हो, ठीक है. सो वेव नेचर डेविसन एंड जर्मर एक्सपेरिमेंट से प्रूव होता है इलेक्ट्रॉन का, क्लियर है. अच्छा, इसकी एक और एक्सप्लेनेशन भी है. यहां देखो,
सो अगर फॉर एग्जांपल आपके पास एक ही डेल्टा एक्स जो है वो बहुत स्मॉल है, ठीक है, सो डेल्टा एक्स स्मॉल का मतलब क्या है, यू कैन मेजर पोजीशन एक्यूरेटली, ठीक है जी। बट अब एक ही वेवलेंथ है और एटॉमिक स्केल पे है तो आपको वेवलेंथ इज नॉट वेल डिफाइंड, सो बिकॉज नॉट इनफ वेव्स आर देयर टू मेजर, एक ही सिंगल वेव है, जो भी एक्यूरेसी हुई वो भी इसी में है, कुछ एरर कर दी वो भी इसी में है, ठीक है। हेंस मोमेंटम स्पेस इज नॉट प्रिसाइज। अगर दूसरी सिचुएशन लेते हैं तो आप डेल्टा एक्स काफी ज्यादा ले लेते हो, यानी कि आपकी इनएक्यूरेसी पोजीशन में काफी ज्यादा है, तब क्या होगा, डेल्टा एक्स इज लार्ज स्पेस, इट कंटेन्स लार्ज नंबर ऑफ वेवलेंथ्स, अब आप उसको इजिली मेजर कर सकते हो क्योंकि आप एवरेज आउट कर देते हो, सो वाइडर वेव ग्रुप पोजीशन कैन नॉट बी डिटरमाइंड प्रिसाइजली बट वेवलेंथ इज वेल डिफाइंड, क्योंकि आपके पास डिफरेंट वेव्स हैं, आप उनका वेवलेंथ फॉर एग्जांपल इस ग्रुप से निकाल लिया एक वेवलेंथ, अगले से निकाल लिया, यहां से निकाल लिया, सो आप एवरेज आउट कर सकते हो, यू कैन मेजर वेवलेंथ, हेंस आप लैम्डा इज इक्वल टू एच बाय पी, सो यहां से आप वेवलेंथ निकाली तो मोमेंटम भी आप एक्यूरेटली निकाल सकते हो, बट आपने लूज क्या किया, यू हैव लॉस्ट एक्यूरेसी इन डेल्टा एक्स, सो एक्स में एक्यूरेसी लॉस कर दिया तो डेल्टा एक्स लार्ज हो गया, ठीक है जी। सो दिस इज द सेकंड एक्सप्लेनेशन, ठीक है बच्चे, सो इट कैन बी एक्सप्रेस्ड डेल्टा एक्स इंटू डेल्टा पी इज ग्रेटर देन इक्वल टू एच बाय 4 पाई, और सिंपली डेल्टा एक्स डेल्टा पी एक्स ग्रेटर देन इक्वल टू एच क्रॉस बाय 2, वेयर एच क्रॉस इज एच बाय 2 पाई, ठीक है, डिफरेंट बुक यूज डिफरेंट नोटेशन, आइदर एच बाय 2 पाई और एच क्रॉस, इट इज ऑल्सो कॉल्ड एच कट, क्लियर है बच्चे, दिस इज सिंगल डायमेंशन। अगर आप थ्री डायमेंशन में बात कर रहे हो तो डेल्टा वाई इंटू डेल्टा पी वाई वो भी यही अनसर्टेनिटी फॉलो करेगा, सिमिलरली जेड के लिए, ठीक है, क्लियर है, दिस इज अनसर्टेनिटी इन पोजिशन एंड मोमेंटम, सिमिलरली वी हैव अनसर्टेनिटी इन एनर्जी एंड टाइम, सो आप एनर्जी को एक्यूरेटली मेजर करने की कोशिश करोगे तो टाइम जो है लाइफ टाइम जो है उसमें एरर आएगी, लाइफ टाइम एक्यूरेटली मेजर करने की कोशिश करोगे सो यू हैव इनएक्यूरेसी इन एनर्जी, सो दैट कैन बी एक्सप्रेस्ड डेल्टा ई इज अनसर्टेनिटी इन एनर्जी इनटू डेल्टा टी अनसर्टेनिटी इन टाइम शुड बी ग्रेटर देन इक्वल टू एच कट बाय 2, एच इज प्लैंक्स कांस्टेंट, सर ये डिफरेंट नोटेशन डिफरेंट बुक में दिया, हां तो हम यूज कर सकते हैं ना, एनी नोटेशन यू कैन यूज, अच्छा इस रिलेशन से अगर मैं इस रिलेशन को ग्राउंड स्टेट पे लगाता हूं तो क्या होगा, ग्राउंड स्टेट पे लाइफ टाइम कितनी होती है, व्हाट इज लाइफ टाइम, इनफिनिट, सो यहां पे डेल्टा ई कितना हो जाएगा, डेल्टा इज प्रोपोर्शनल टू 1 बाय डेल्टा टी, इफ इनफिनिट लाइफ टाइम है तो यहां पे डेल्टा ई कितना हो गया, 0, ठीक है, सो दिस इज अ वे ऑफ अंडरस्टैंडिंग कि शार्पली डिफाइंड एनर्जी लेवल्स हैं, ठीक है जी, सो दिस इज अबाउट हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल ऑफ पोजीशन एंड मोमेंटम एंड एनर्जी एंड टाइम। अच्छा इसके बाद अब जो वेव फंक्शन, सो अभी मैंने बताया कि वेव फंक्शन जो है आपका वही रोल प्ले कर रहा है जो आपका इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड प्लेइंग इन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, सो सिमिलरली इन मैटर वेव वी हैव वेव फंक्शन, ठीक है, समथिंग हैज टू चेंज, एम्पलीट्यूड चेंज करना चाहिए विद टाइम, तभी तो वेव फॉरवर्ड मूव करेगी। हाँ जी बच्चे, सर ये अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल सर एनर्जी और टाइम पे कैसे लिखा था सर, ये मुझे आपको ज्यादा डिटेल में अगर आप पढ़ना चाहते हो तो आप पढ़ सकते हो कॉन्जुगेट वेरिएबल, सो वो आपके सिलेबस में नहीं है बट अगर आप इसको अंडरस्टैंड करना चाहते हो कि एनर्जी और टाइम में कैसे रिलेट आ रहा है सो आप कॉन्जुगेट वेरिएबल के बारे में पढ़ सकते हो, ठीक है, एक कॉन्सेप्ट वही लगेगा ये जैसा आप पोजीशन और मोमेंटम में निकाल रहे हो, ठीक है, सो अभी मैं इनके रिलेशन करवाता हूँ कि एनर्जी और वेव नंबर इनमें क्या रिलेशन है, ठीक है, वहां से आपको बेटर क्लैरिटी हो जाएगी। ओके सर, सो अच्छा वेव फंक्शन इज डिनोटेड बाय साई, ठीक है, कैपिटल साई,
x, y, z, and t. So it is function of x, y, z, and t. Clear है जी? ये notation है, इसकी symbol है. So amplitude change करना है, की जगह आप wave function को change कर रहे हो. So any information you want about a particular object or body or particle in quantum mechanics, you all the information is hidden in this wave function. So if you need certain information, for example, आप position पता करना चाहते हो या momentum पता करना चाहते हो या energy पता करना चाहते हो, you have to operate this wave function with appropriate operator, energy operator, position operator, momentum operator. Or when you operate with that operator, तो आपके पास eigen values आ जाएंगे. For example, अगर आपको दो number का sum मालूम करना है, for example a and b, ठीक है, so इनका sum मालूम करना है, तो क्या करोगे बच्चे, क्या सिंबल लिखना चाहिए बीच में? इफ यू वांट टू फाइंड सम ऑफ ए एंड बी, वी हैव टू ऑपरेट दीज टू नंबर्स विद एन ऑपरेटर दैट इज कॉल्ड एडिशन ऑपरेटर प्लस साइन. सो व्हेन यू डू दिस यू गेट एडिशन ऑफ टू नंबर. सिमिलरली वी हैव ऑपरेटर्स, जनरली दे आर रिटन लाइक दिस, ठीक है. सो ऑपरेटर, एनी ऑपरेटर, इफ इट इज ऑपरेटिंग ऑन दिस वेव फंक्शन, इट विल गिव यू द रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन. इट कैन बी पोजिशन ऑपरेटर, ठीक है, या एनर्जी ऑपरेटर, या मोमेंटम ऑपरेटर, एनी वन. सो ठीक है जी, सो ऑल द इंफॉर्मेशन इज रिटन इन दिस वेव फंक्शन, बट दिस वेव फंक्शन इट इज इटसेल्फ इज नॉट ए ऑब्जर्वेबल क्वांटिटी. ठीक है, तो ये वेव फंक्शन की फॉर्म क्या होगी बेटा? वी हैव वेव फंक्शन इज ऑफ द फॉर्म. सर तो जब हम वेव फंक्शन कैलकुलेट कर रहे होते हैं तो हम कैलकुलेट एक्चुअली क्या कर रहे हैं? वेव फंक्शन कैलकुलेट होता ही नहीं, वही तो मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ. फॉर एग्जांपल अगर मुझे डिफरेंशियल इक्वेशन बनानी है, सो माय फंक्शन शुड बी ऑफ दिस टाइप. ठीक है, वो फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव में उसको रिप्रोड्यूस कर जानी चाहिए अपनी फॉर्म टाइम के साथ. आपको वैसे ये डिफरेंशियल इक्वेशन रिक्वायर्ड क्यों होती है बच्चे? व्हाई वी नीड डिफरेंशियल इक्वेशन? फॉर एग्जाम्पल न्यूटनियन मैकेनिक्स या क्लासिकल मैकेनिक्स में आपके पास एफ इजिकल टू एम ए है ना, न्यूटन सेकेंड लॉ, डिफरेंशियल इक्वेशन वहां से निकल जाती है. वाई वी नीड डिफरेंशियल इक्वेशन? वट इज नीड ऑफ ए डिफरेंशियल इक्वेशन? फॉर एग्जाम्पल अगर आपको पोजिशन और मोमेंटम टी इज इक्वल टू जीरो पे मालूम है क्लासिकल मैकेनिक्स के अकॉर्डिंग, तो अगर आपको उसकी फ्यूचर पोजीशन और मोमेंटम किसी पर्टिकुलर टाइम पे प्रेडिक्ट करनी है या फाइंड करनी है, कैलकुलेट करनी है ट्रेजेक्ट्री को, ठीक है, देन यू नीड डिफरेंशियल इक्वेशन. ठीक है, आप उस डिफरेंशियल इक्वेशन में बाउंड्री कंडीशन इनिशियल लगाओगे कि t इज इक्वल टू जीरो पे मेरे x की वैल्यू थी a, मोमेंटम की वैल्यू थी सर्टन से b. ठीक है, इफ यू अप्लाई दिस कंडीशन और आपके पास इक्वेशन मालूम है, देन यू कैन इजिली प्रेडिक्ट एट सर्टन टाइम से t1. ठीक है, सिमिलरली आपके पास वेव फंक्शन अगर आपके पास है, सो आपको डिफरेंशियल इक्वेशन भी चाहिए. वो डिफरेंशियल इक्वेशन किस फॉर्म की होनी चाहिए? फर्स्ट ऑर्डर इन टाइम. सो इसीलिए मैंने इसको एक्सपोनेंशियल की फॉर्म लिखा है, अदरवाइज आप साइन के एक्स माइनस ओमेगा टी या कॉस के एक्स माइनस ओमेगा टी ये फंक्शन भी यूज कर सकते हो, बट दे रिटेन देयर आइडेंटिटी आफ्टर सेकेंड डेरिवेटिव, वेयर इज एक्सपोनेंशियल फंक्शन रिटेन इट्स आइडेंटिटी इवन आफ्टर फर्स्ट डेरिवेटिव. ठीक है जी. अच्छा, व्हाट इज द नेचर ऑफ दिस वेव फंक्शन? रियल है, इमेजिनरी है या कॉम्प्लेक्स नंबर है? कॉम्प्लेक्स. इट इज ए कॉम्प्लेक्स नंबर. तो कॉम्प्लेक्स नंबर आप एक्सपेरिमेंटली मेजर कर सकते हो कॉम्प्लेक्स नंबर? नो सर. सो इट मींस वेव फंक्शन इटसेल्फ हैज नो मीनिंग. ठीक है, आपने वेव फंक्शन लिख दिया, इट इटसेल्फ हैज नो मीनिंग, इट कैन नॉट बी मेजर्ड. तो इसका करें क्या? बोलो बच्चा. सपोज आपके पास ये वेव फंक्शन है, आई राइट इट इन द फॉर्म ऑफ ए प्लस आयोटा बी इफ इट इज अ कॉम्प्लेक्स नंबर. सो इट इटसेल्फ इज नॉट एन एक्सपेरिमेंटली मेजरेबल क्वांटिटी. इफ आई स्क्वायर द कॉम्प्लेक्स कंजुगेट, सो ये नई नोटेशन है बच्चा आपके लिए, साई स्टार मींस कॉम्प्लेक्स कंजुगेट. कॉम्प्लेक्स कंजुगेट का मतलब है यू हैव टू चेंज आयोटा टू माइनस आयोटा. ठीक है, सो इफ वी कैलकुलेट साई स्टार हियर, then what is a as it is, t
प्लस एज इट इज आयोटा की जगह माइनस आयोटा किया सो दिस विल बिकम माइनस आयोटा हियर एंड बी सो कॉम्प्लेक्स कंजुगेट ऑफ दिस इज इक्वल टू ए प्लस माइनस आयोटा बी ठीक है आयोटा को माइनस आयोटा करना है दैट इज कॉल्ड कॉम्प्लेक्स कंजुगेट ऑफ ए कॉम्प्लेक्स नंबर ठीक है देन इफ वी स्क्वेयर दिस टेक स्क्वेयर ऑफ मैग्नीट्यूड इट इज इक्वलेंट टू साई स्टार इनटू साई ठीक है कॉम्प्लेक्स कंजुगेट को उसके वेव फंक्शन से ओरिजिनल फंक्शन से मल्टीप्लाई करोगे यू विल गेट साई स्क्वेयर सो इसको जब सॉल्व करते हैं हम तो देखते हैं वी विल गेट ए स्क्वेयर प्लस बी स्क्वेयर सिंप्लीफाई करने पे आयोटा स्क्वेयर इज माइनस वन ठीक है ए स्क्वेयर प्लस बी स्क्वेयर इज ए रियल क्वांटिटी एंड इट कैन बी मेजर्ड एज वेल सो साई इटसेल्फ हैज नो मीनिंग वेयर एज साई स्क्वेयर इज ए पॉजिटिव रियल क्वांटिटी ठीक है एंड दिस इज कॉल्ड प्रोबेबिलिटी ठीक है प्रोबेबिलिटी पर यूनिट लेंथ ऑफ फाइंडिंग द पार्टिकल एट पोजीशन एक्स एंड टी सो साई स्क्वायर इज प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग द पार्टिकल इलेक्ट्रॉन है तो इलेक्ट्रॉन है फोटोन है तो पार्टिकल की जगह फोटोन है पार्टिकल पर यूनिट लेंथ ठीक है जी सर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कैलकुलेट करने के लिए यूज होता है ना ये प्रोबेबिलिटी है प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग द पार्टिकल किसी पर्टिकुलर पॉइंट एक्स और टाइम टी पे फॉर एग्जांपल अभी मैंने बताया कि आपको ये जो पार्टिकल है अगर ये वेव नेचर का है तो इस तरह से होगा ये किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे लाई नहीं करेगा इट हैज ए रेंज क्या रेंज होगी डेल्टा पी एक्स डेल्टा एक्स जिसमें ये लाई करेगा सो अब आप बोल रहे हो कि इसकी यहां होने की फॉर एग्जांपल ये पोजीशन एक्स है और किसी पर्टिकुलर टाइम टी पे ठीक है यहां इस पॉइंट पे होने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी अगर आप ये जो पार्टिकल है जो जिस वेव फंक्शन से रिप्रेजेंट हो रहा है अगर आप उसका स्क्वायर कर दोगे सो इट विल गिव यू प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग दिस पार्टिकल फॉर एग्जांपल इट इज इलेक्ट्रॉन सो फाइंडिंग द इलेक्ट्रॉन एट पॉइंट एक्स एंड टी पर यूनिट लेंथ जितनी भी आप लेंथ ले रहे हो पर यूनिट लेंथ सो ये साई स्क्वायर इज ए मेजरेबल क्वांटिटी एंड इट विल गिव यू द प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग द पार्टिकल क्लियर अब जाएगा तक नेक्स्ट इज नॉर्मलाइजेशन सर एक मिनट लास्ट क्यों आया सर उसमें मुझे अगर आप फॉर एग्जांपल स्मॉल डिस्टेंस यूज करोगे dx सो dx आपका कितनी भी लेंथ हो सकती है ठीक है आपका एक यूनिट में कितनी प्रोबेबिलिटी है सो अगर ये 10 यूनिट है ना सर इसमें dx कहां आ रहा है लेकिन किसमें मुझे अभी अभी आएगा मुझे जब मैं एक्सप्लेन करूंगा आपको आगे कि प्रोबेबिलिटी को आप लिख कैसे सकते हो इंटीग्रल फॉर्म में तब आएगा ओके सर हो गया सर ठीक है जी सो अब वेव फंक्शन शुड बी नॉर्मलाइज्ड ये इसका क्या मतलब है साई स्क्वायर आपको प्रोबेबिलिटी दे रहा है सो प्रोबेबिलिटी की रेंज क्या होती है किसी चीज की प्रोबेबिलिटी इट शुड लाई इन बिटवीन 0 एंड 1 सो आपका अगर वेव फंक्शन नॉर्मलाइज नहीं है मतलब उसको स्क्वायर करने पे वो 0 टू 1 नहीं दे रहा सो यू हैव टू स्केल डाउन या स्केल अप दैट फंक्शन स्क्वायर ऑफ दैट फंक्शन इन ऑर्डर टू मैच इट विद द रेंज ऑफ 0 टू 1 ठीक है सो साई स्क्वायर इज प्रोबेबिलिटी डेंसिटी पर यूनिट लेंथ है ना प्रोबेबिलिटी पर यूनिट लेंथ ऑफ फाइंडिंग द ऑब्जेक्ट डिस्क्राइब्ड बाय दिस सो ऑब्जेक्ट जिस जो साई वेव फंक्शन डिस्क्राइब कर रहा है सो अगर मैं ये जो प्रोबेबिलिटी है ओवर स्मॉल वॉल्यूम एलिमेंट ये अगर स्मॉल वॉल्यूम एलिमेंट में प्रोबेबिलिटी है साई स्क्वायर डीवी और अगर मैं पूरी वॉल्यूम एलिमेंट पे इसको इंटीग्रेट कर दूं माइनस इंफिनिटी टू प्लस इंफिनिटी तो पार्टिकल कहीं भी हो माइनस इंफिनिटी टू प्लस इंफिनिटी के बीच में तो होगा सो कहीं भी हो दिस इंटीग्रल विल गिव यू 1 टोटल प्रोबेबिलिटी 1 है ना सो आप प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग द पार्टिकल ओवर एंटायर रेंज फाइंड करोगे तो वो 1 आएगी ठीक है सो दिस इज कॉल्ड नॉर्मलाइजेशन कंडीशन ऑफ ए वेव फंक्शन सर माइनस इनफिनिटी टू इनफिनिटी वो साइज के लिए हाँ साइज के लिए सर सो ये माइनस इनफिनिटी अगर ये 1 डायमेंशन में डीवी इज वॉल्यूम है तो आप तीनों डायमेंशन में एक्स वाई जेड में माइनस इनफिनिटी टू प्लस इनफिनिटी
तो आप पूरे 3D की सभी डायरेक्शंस की रेंज ले रहे हो, सो यू विल गेट 1. और अगर पार्टिकल है ही नहीं देन इट विल गिव यू 0. अगर वो एग्जिस्ट नहीं कर रहा सो आप स्क्वायर ऑफ वेव फंक्शन करोगे दैट विल गिव यू 0. सो पार्टिकल डू नॉट एग्जिस्ट इफ दिस इंटीग्रल इज 0. ठीक है, सो नॉन नॉर्मलाइजेबल वेव फंक्शन कैन नॉट रिप्रेजेंट ए पार्टिकल. सो यहां से आप एक कंडीशन तो ये हो गई वेव फंक्शन के ऊपर कि नॉर्मलाइज होना चाहिए. अगर नहीं है तो आपको ये कंडीशन यूज करके उसको नॉर्मलाइज करना पड़ेगा, देन ओनली इट कैन रिप्रेजेंट अ पार्टिकल बिकॉज यू हैव टू फाइंड द प्रोबेबिलिटी फ्रॉम दिस वेव फंक्शन. ठीक है, एंड इट शुड लाई इन बिटवीन द रेंज ऑफ 0 to 1. सो ए नॉर्मलाइज्ड वेव फंक्शन स्टेज नॉर्मलाइज्ड फॉरएवर. सो एक बार उसको नॉर्मलाइज कर दिया सो आगे वो नॉर्मलाइज ही रहेगा. ठीक है बच्चे, मैथ्स की क्लासेस जा सकते हैं. ओके ओके बच्चे, ओके. सो सर